देखिए, सबसे पहले यह मेहनती लड़का इन बड़े प्याजों को दोनों हाथों से रगड़कर साफ करता है। इन प्याजों को साफ करने के बाद इन्हें दो हिस्सों में बड़ी नज़ाकत से काटता है। फिर इन्हें वह और बारीक काटकर वह इन सभी प्याजों में मिलाता है। प्रकृति के गोद से निकला मीठा शहद। यह शहद न केवल प्याज के तीखेपन को कम करता है, बल्कि इसमें मीठापन भी लाता है। इसके बाद वह इसमें मिलाता है एक रहस्यमयी लेकिन जरूरी चीज, डिस्टिलरी का खमीर। यह खमीर कोई आम खमीर नहीं, बल्कि स्वाद और सेहत दोनों का संतुलन है। वह इसके लड्डू को पिस्ते में पीसकर महीन पाउडर बना लेता है, ताकि सब कुछ एकदम बराबर घुल जाए। फिर वह अपने हाथों से इस मिश्रण को 3 से 4 बार अच्छे से मिलाता है। फिर इसे एक साफ कपड़े में लपेटकर कसकर बांध देता है। रात भर के लिए वह इसे ऐसे ही छोड़ देता है, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को लोरी सुनाकर सुला देती है, ताकि सुबह वह ताजगी से भर उठे। अगली सुबह वह लड़का एक उम्मीद के साथ घड़े के कपड़े को खोलता है और लकड़ी के बर्तन में इस पूरे मिश्रण को छानता है। जब वह टेस्ट करता है तो उसकी आंखों में संतुष्टि की चमक और होंठों पर एक मुस्कान होती है, जैसे उसे अपने परिश्रम का फल मिल गया हो। अब वह इस तैयार पेय को कांच की बोतलों में बड़े ध्यान से भरता है और इस तरह एक दिलचस्प पेय तैयार होता है। ऐसे ही मजेदार और मेहनत से भरे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल शॉर्टक्लिफाई को जरूर सब्सक्राइब करें।